नमस्कार साथियों, जय हिंद। मैं रविंदर अलूर पाठशाला में आपका स्वागत है। देखिए, इस भर्ती की अगर बात करें तो यानी कि ये आपका एग्ज़ाम हो चुका है 2024 के अंदर। आपकी जो भर्ती थी 2023 की थी, यानी कि आपके फॉर्म भरे गए थे 2023 के अंदर, लेकिन इसका जो एग्ज़ाम लिया गया है वो 2024 के अंदर लिया गया है, जनवरी में। तो अब इसकी बात आती है, देखो आंसर की इसकी आने के बाद, और इसकी अब जो है यानी कि टाइपिंग के लिए आपको कितने नंबर चाहिए मैंने आपको बता दिया था इससे पहले वाली वीडियो में। अब मैं आपको बताऊंगा कि टाइपिंग के लिए जो नोटिफिकेशन जारी किया गया है इसमें आपकी क्या क्या कंडीशन रखी गई है और क्या क्या आपको इसमें इसकी जो कंडीशन रखी गई है वो किस रूप में रखी गई है, क्या क्या इसके नियम है, ये भी आप एक बार देख लीजिए। तो मैं आपको बताने वाला हूँ। देखिए, सूचना सहायक जो भर्ती है 2023 की, इससे संबंधित सारी अपडेट अगर आपको चाहिए तो आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लीजिए, क्योंकि इससे पहले जो आपको नोटिफिकेशन आएगा उससे आपको फ़ायदा मिलेगा। देखिए, हम बात करेंगे राजस्थान सूचना विज्ञान सहायक टाइपिंग टेस्ट 2023 की। देखिए, कौशल परीक्षण पैटर्न, अंक और तैयारी की नियुक्ति आपको कैसे करनी, ये भी आपको एक बार देखना है। देखिए, राजस्थान अधीनस्थ और मंत्री स्तरीय सेवा चयन बोर्ड ने यानी 2730 रिक्तियों के साथ राजस्थान जो है सूचना सहायक के पदों पर भर्ती की आधिकारिक सूचना जारी की गई थी। सरकारी मान्यता प्राप्त विश्वविद्यालय संस्थान में एक तो कंप्यूटर विज्ञान, आईटी, इलेक्ट्रॉनिक्स और संचार में डिग्री, डिप्लोमा और अंग्रेजी हिंदी में अच्छे टाइपिंग स्पीड वाले उम्मीदवार भर्ती के लिए पात्र हैं। जबकि राजस्थान सूचना सहायक टाइपिंग टेस्ट यानी कि क्वालिफाइंग प्रकृति का है, ये लिखित परीक्षा जितना ही महत्वपूर्ण है। जैसे आपने एग्ज़ाम दी इतनी ही टाइपिंग आपकी महत्वपूर्ण है आपको सिलेक्शन दिलाने के लिए। देखिए, यानी कि RSMSSB सूचना सहायक भर्ती 2023 के लिए चयन प्रक्रिया के मुख्य रूप से 2 चरणों में आपकी लिखित परीक्षाओं की टाइपिंग टेस्ट के साथ जो उम्मीदवार RSMSSB जो सूचना सहायक भर्ती के लिए आवेदन करना चाहते थे उन्हें 27 जनवरी से 25 फरवरी 2030 तक इनका पंजीकरण किया था। अब देखिए, टाइपिंग टेस्ट के बारे में अगर आपको जानना तो मैं आपको बता देता हूँ। देखिए, अगर सूचना सहायक के लिए चयन प्रक्रिया है तो आपको क्या क्या करना होगा, आपको पता है। पहले लिखित परीक्षा, फिर राजस्थान सूचना सहायक के लिए टाइपिंग टेस्ट में आपको शामिल होना पड़ेगा। लिखित परीक्षा आपने 3 घंटे के लिए 100 अंकों की दी थी, कंप्यूटर आधारित वस्तुनिष्ठ प्रश्न थे। टाइपिंग टेस्ट की बात करें तो देखो, इसमें आपकी लिखित परीक्षा उत्तीर्ण करने के बाद जैसे ही उम्मीदवारों को अंग्रेजी और हिंदी यानी कि दोनों भाषाओं में क्या करना होता है, टाइपिंग टेस्ट से गुजरना होता है। प्रत्येक अनुभाग के लिए बात करें देखो 15 मिनट का समय आवंटित किया जाता है। उम्मीदवारों के पास दोनों भाषाओं में 20 शब्द प्रति मिनट की टाइपिंग स्पीड होनी चाहिए। देखिए, अगर इसमें 15 मिनट की बात करें तो 10 मिनट दे रखे थे उसमें, और ये क्वालिफाइंग प्रकृति का होगा। अब देखिए, परीक्षा पैटर्न आपको हो गया है। अगर बात करें देखो परीक्षा के बारे में आपको पता ही है। टाइपिंग टेस्ट की बात करें तो इसका पैटर्न रखा गया है, हिंदी के लिए 15 मिनट, अंग्रेजी के लिए 15 मिनट। अगर कुल समय की बात करें तो 35 मिनट जो है, यानी कि 2 पारियों के अंदर 5 मिनट का अंतर देना होता है, यानी 35 मिनट के अंदर आपको हिंदी और अंग्रेजी दोनों की टाइपिंग टेस्ट जो है ये देनी होती है। अब देखिए, 15-15 मिनट की हो रही है, यानी कि 30 मिनट की, 5 मिनट का इसके अंदर अंतर दिया जाता है समय का। उसके बाद देखो, अगर आपको टाइपिंग टेस्ट की तैयारी करनी है तो देखो यहाँ से, जैसा कि राजस्थान सूचना सहायक टाइपिंग टेस्ट क्वालिफाई प्रकृति का होगा। सबसे पहले आपकी हिंदी अनुभाग स्क्रीन पर दिखाई देगा और उसके बाद अंग्रेजी अनुभाग दिखाई देगा, और प्रत्येक अनुभाग के लिए 15 मिनट आवंटित होंगे। इन दोनों अनुभागों के बीच 5 मिनट का अंतराल होगा, और कम से कम आपके ये आपको दे रखे हैं। तो ये टाइपिंग टेस्ट आपकी जो है 1 मार्च 2024 से शुरू होने वाली है, तो इस बात का आप ध्यान रखें। तो मिलते हैं तब तक नेक्स्ट वीडियो में नेक्स्ट अपडेट के साथ। जय हिंद।